आज तो मौसम बहुत ही हसीन है, जमील है। कोई बता सकता है ये कौन सी जगह है? गरीब लोग कभी लाहौर आए हों तो पता हो। ये जनसेफ से बोला कोटी आपने देखी? उधर जाना है? हाँ देखा है। तो इधर से आपको पता है? पता है। मुझे बता दें। तो अभी सीधे जाओ, इधर लेफ्ट पे रखो।